जय हिंद दोस्तों। आज हम जीएस में एक नया महत्वपूर्ण टॉपिक स्टार्ट करेंगे जो रेलवे, एनटीपीसी और ग्रुप डी में हमेशा 1 या 2 नंबर के क्वेश्चन आते रहते हैं। वो टॉपिक्स हैं दोस्तों प्रमुख नदियों के किनारे बसे शहर। ये टॉपिक्स है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है कि प्रमुख नदियों के किनारे बसे शहर। भारत में कुछ ऐसे प्रमुख शहर हैं जो महत्वपूर्ण नदी के किनारे बसे हुए हैं, उनके बारे में हमें जानना है। हम पहले उठाते हैं, पहला है हमारा इलाहाबाद, जिसका नाम वर्तमान में प्रयागराज हो गया है। प्रयागराज को संगम नगरी के नाम से भी जाना जाता है। यह गंगा नदी के तट पे बसा हुआ है। इलाहाबाद का वर्तमान नाम प्रयागराज हो गया है और यह गंगा नदी के तट पर बसा हुआ है। इलाहाबाद में दोस्तों कुंभ मेला और अर्ध कुंभ मेला लगता है। कुंभ मेला 12 साल पे लगता है, अर्ध कुंभ 6 साल बाद लगता है। वैसे भी अगर देखा जाए तो भारत में कुल 4 जगह कुंभ मेले का आयोजन किया जाता है। पहला हमारा है इलाहाबाद, दूसरा है हमारा उज्जैन और तीसरा है हमारा हरिद्वार और चौथा है हमारा नासिक। तो हम दूसरा क्वेश्चन उठाते हैं उज्जैन। उज्जैन बेटा एमपी में है, मध्य प्रदेश में है। ये क्षिप्रा नदी के तट पे बसा हुआ है। उज्जैन बेटा एमपी में है। क्षिप्रा नदी के तट पे बसा हुआ है। तीसरा है हमारा हरिद्वार। हरिद्वार बेटा उत्तराखंड में है। ये बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है। हरिद्वार उत्तराखंड में स्थित है। ये गंगा नदी के तट पे बसा हुआ है। और चौथा जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसे हम लोग कहते हैं नासिक। नासिक महाराष्ट्र में है, मुंबई में, महाराष्ट्र राज्य में स्थित है नासिक। और यह जो है गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। नासिक महाराष्ट्र राज्य में है, यह गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। पांचवा जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है, जो हमेशा पूछा जाता है, वह है हमारा पटना। पटना बेटा बिहार की राजधानी है। पटना बिहार राज्य की राजधानी है और यह गंगा नदी के तट पर स्थित है। छठवां जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है वाराणसी, जो यूपी में है, जिसे हम लोग वर्तमान नाम इसे बनारस से भी जानते हैं। यह गंगा नदी के तट पे बसी हुई है। वाराणसी यानी बनारस गंगा नदी के तट पे स्थित है। और नेक्स्ट है हमारा गोरखपुर। गोरखपुर बेटा यूपी में है।
जबलपुर यूपी है, राप्ती नदी के तट पे बसा हुआ है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये क्वेश्चन पूछा भी गया है और आते भी रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मथुरा। मथुरा बेटा यूपी में है। किस भगवान की मथुरा में जन्मभूमि भी है, वृंदावन में, सभी लोग जानते हैं, बताने की जरूरत नहीं है। अब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आता है कि मथुरा किस नदी के तट पे बसा हुआ है। तो मथुरा बेटा यमुना नदी के तट पे बसा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आगरा किस नदी के तट पे बसा हुआ है। आगरा बेटा यूपी में है। आगरा यूपी में है। यह बेटा यमुना नदी के तट पे बसा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो हमेशा पुटअप किया जाता है, वो है हमारा कानपुर। कानपुर यूपी में है बेटा। ये गंगा नदी के तट पे बसा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 11 देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है प्रतापगढ़ जिला। प्रतापगढ़ यूपी में है। यह सई नदी के तट पे बसा हुआ है। अगला आता है अयोध्या। अयोध्या बेटा यूपी में है। सरजू नदी तट पे बसा हुआ है। नेक्स्ट है बेटा वो है दिल्ली। दिल्ली बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, वो यमुना नदी के तट पे बसा हुआ है। नेक्स्ट है बेटा मुरादाबाद। रामगंगा नदी के तट पे स्थित है। नेक्स्ट है बेटा बरेली। रामगंगा नदी के तट पे स्थित है। नेक्स्ट है बेटा पीलीभीत। रामगंगा नदी के तट पे बसा हुआ है। नेक्स्ट है बेटा गुवाहाटी। गुवाहाटी ये बेटा ब्रह्मपुत्र नदी पर बसा हुआ है। नेक्स्ट है बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन ये पुटअप भी किया गया है, अब आते भी रहते हैं क्वेश्चन, एक या दो बार क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। विजयनगर। विजयनगर कृष्णा नदी के तट पे बसा हुआ है। मध्य प्रदेश। नर्मदा नदी के तट पे बसा हुआ है। और नेक्स्ट है बेटा वो है हमारा गुजरात। नर्मदा नदी के तट पे बसा हुआ है। और नेक्स्ट है बेटा वो है हमारा जबलपुर। नर्मदा नदी के तट पे बसा हुआ है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो नेक्स्ट है वो है हमारा लखनऊ।
नदी के तट पे बसा हुआ है। और सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि लखनऊ किस नदी के तट पे बसा हुआ है? ये गोमती नदी के तट पे बसा हुआ है। अगर आपसे ये पूछा जाएगा कि कोलकाता यानी कलकत्ता, कोलकाता किस नदी के तट पे बसा हुआ है? हुगली नदी के तट पे बसा हुआ है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये क्वेश्चन आ भी चुके हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात ये होती है, अगर आपसे ये पूछा जाएगा कि आप भी बताइए कि जबलपुर किस नदी के तट पे बसा हुआ है, तो नर्मदा नदी के तट पे बसा हुआ है। नर्मदा नदी के तट पे बसा हुआ है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा आते रहते हैं। अगर आपसे पूछा जाएगा श्रीनगर झेलम नदी के तट पे बसा हुआ है। झेलम नदी के तट पे बसा हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आते भी रहते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है हमारा कटक महानदी के तट पे बसा हुआ है। कटक महानदी के तट पे बसा हुआ है। और नेक्स्ट है हमारा हैदराबाद मूसी नदी के तट पे बसा हुआ है। मूसी नदी के तट पे बसा हुआ है। और नेक्स्ट है हमारा अजमेर लूना नदी के तट पे बसा हुआ है। किस नदी पे बेटा? लूना नदी के तट पे बसा हुआ है। दोस्तों, मैंने आपको उठाया है आज प्रमुख नदियों के किनारे बसे हुए शहर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, आएंगे, पक्का आएंगे इस बार एग्जाम में। एनटीपीसी में 1 या 2 नंबर के क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। तो पहला मैंने बताया इलाहाबाद, जो कि यूपी में है, वर्तमान नाम इसका प्रयागराज हो गया है, गंगा नदी के तट पे बसा हुआ है। नेक्स्ट है उज्जैन, जो कि मध्य प्रदेश में है, और यह क्षिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। नेक्स्ट है हरिद्वार, जो कि उत्तराखंड राज्य के अंतर्गत आता है, यह गंगा नदी के तट पे बसा हुआ है। नेक्स्ट है बेटा वो है नासिक, जो कि महाराष्ट्र राज्य के अंतर्गत आता है, यह गोदावरी नदी के तट पे बसा हुआ है। नेक्स्ट है पटना बिहार राज्य के अंतर्गत आता है, और बिहार की राजधानी पटना है, और यह गंगा नदी के तट पे बसा हुआ है। नेक्स्ट है वाराणसी, यह यूपी में आता है, और ये गंगा नदी के तट पे बसा हुआ है। नेक्स्ट है हमारा गोरखपुर उत्तर प्रदेश राज्य के अंतर्गत आता है, यह ताप्ती नदी के तट पे बसा हुआ है। मथुरा यूपी के अंतर्गत आता है, यमुना नदी के तट पे बसा हुआ है। आगरा यूपी में है, यमुना नदी के तट पे बसा हुआ है। कानपुर यूपी में है, गंगा नदी के तट पे बसा हुआ है। प्रतापगढ़ यूपी में है, सई नदी के तट पे बसा हुआ है। अयोध्या यूपी में है, सरजू नदी के तट पे बसा हुआ है। दिल्ली यमुना नदी के तट पे बसा हुआ है। मुरादाबाद, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, ये आते भी रहते हैं। मुरादाबाद ब्रास सिटी के नाम से भी जाना जाता है, यानी इसे पीतल नगरी के नाम से भी जानते हैं। रामगंगा नदी के तट पे बसा हुआ है। बरेली रामगंगा नदी के तट पे बसा हुआ है। पीलीभीत रामगंगा नदी के तट पे बसा हुआ है। गुवाहाटी ब्रह्मपुत्र नदी के तट पे बसा हुआ है। विजयनगर कृष्णा नदी के तट पे बसा हुआ है। मध्य प्रदेश नर्मदा नदी के तट पे बसा हुआ है। गुजरात राज्य नर्मदा नदी के तट पे बसा हुआ है। जबलपुर नर्मदा नदी के तट पे बसा हुआ है। लखनऊ गोमती नदी के तट पे बसा हुआ है। कोलकाता यानी कलकत्ता हुगली नदी के तट पे बसा हुआ है। श्रीनगर झेलम नदी के तट पे बसा हुआ है। और कटक जो है बेटा महानदी के तट पे बसा हुआ है। हैदराबाद मूसी नदी के तट पे बसा हुआ है। अजमेर लूना नदी के तट पे बसा हुआ है। दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट कीजिए, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। दोस्तों, जितना ज़्यादा आप शेयर करेंगे, जितना ज़्यादा आप अपने दोस्तों के पास शेयर करेंगे, उतना ज़्यादा मुझे खुशी मिलेगी। दोस्तों, ऐसे आप मेरी मदद करते रहेंगे तो मैं इससे भी बेहतर आपको
बढ़ाने का प्रयास करूंगा। जय हिंद, जय भारत।